टॉपिक पर आते हैं अपना। और मेरे पास व्यूअर्स के सजेशन आ रहे हैं, चंदन अरोड़ा सहारनपुर से लिख रहे हैं। अगर टॉपिक की बात की, मैंने वीडियो में मुसलमानों से कहा है कि कांग्रेस डोंट क्लैरिफाई दैट, डोंट क्लैरिफाई दैट, वी आर नॉट डिबेटिंग ऑन दैट। आम आदमी पार्टी में आपके वीडियो पे जितनी डिबेट होनी थी हो चुकी है उससे पहले। आपके पास कोई जवाब नहीं है शाजिया इल्मी, आपके पास जवाब नहीं है, सिर्फ आरएसएस आप बोलते रहते हैं। आपने कुछ किया नहीं है, आपने डिलीवर किया नहीं है, इसलिए आरएसएस करते हैं। अगर आप बात करते हैं कुछ करना ना, ओके शाजिया, और तालीम में कुछ कर पाते। इतने साल आपने देश को सिर्फ अंधकार में आप ले गए हैं। शाजिया इल्मी, यू मेड योर पॉइंट, ओके। उनका भेजा चंदन अरोड़ा लिखते हैं और अब आरएसएस सहारनपुर से वो लिखते हैं कि और फिर से वोट कमाने की कोशिश कर रहे हैं। अमीश देवगुन जी, ऐसा लगता है कि डिबेट में आप जो डिबेट दिखा रहे हैं वो जनता के लिए टाइम खराब कर रही है, क्योंकि ऐसा लगता है कि आप डिबेट से बाहर निकल के नेता लड़ाई करेंगे। तो देखिए किस तरह का फीडबैक जा रहा है। तो मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि आप कृपया करके एक एक करके बोलिए। और उमाकांत लिखते हैं, कांग्रेस देश को फिर से बंटवारा करके रहेगी, समय कितना लगेगा देखने की बात है। ये उमाकांत लिखते हैं, ये उनका अपना थॉट है। और इसके अलावा भी कई व्यूअर्स हैं जो लिख रहे हैं कि देश में डेवलपमेंट की बात नहीं हो रही, देश में अब सिर्फ बात हो रही है नफरत की। ये क्यों हो रहा है, इसका जवाब भी मौजूदा सरकार को देना पड़ेगा। मैं वारिस पठान की बात चलता हूं। वारिस पठान, दो चीजें अहम है, आपका विरोध और आपका प्यार। मैं सबसे पहले जानना चाहता हूं, आपका विरोध, आपकी नफरत आरएसएस के साथ है, यह बात बिल्कुल क्लियर है। आपका प्यार देश के साथ है, यह बात आप खुद कह रहे हैं। When your love is for the country, then you can't say भारत माता की जय। Why? और जो बात आज जावेद अख्तर साहब ने कही, वो सुनी थी आपने, जो राज्यसभा में जावेद अख्तर साहब ने कहा था। उन्हें बोला था एक नेता जो कि एक छोटी सी प्रांत के नेता है, जावेद अख्तर साहब छोटी सी कॉन्स्टिट्यूएंसी के नेता है, उनको लगने लग गया वो राष्ट्रीय नेता बन गए हैं इसी तरह की बातें कह के। Why you are dividing country on this? जावेद अख्तर साहब तो What you will get? नहीं। आप सवाल कर रहे हो तो जवाब सुनो ना यार, जवाब बताइए। सवाल कर रहे हो ना, जवाब सुनो, नहीं तो आप ही बोलते रहो। आप बोलिए, चलिए मैं चुपचाप बैठता हूं। सुनिए, जावेद अख्तर साहब ने जो कहा मैंने सुना। सबसे पहली बात, जावेद अख्तर साहब को हाई रिस्पेक्ट था मेरे लिए, बहुत बड़े लिरिसिस्ट थे वो, अच्छी स्टोरी राइटिंग करते थे, गाने लिखते थे, कभी लेकिन चुनाव नहीं लड़े वो। और असदुद्दीन ओवैसी साहब 4 मरतबा एमएलए बन चुके हैं हैदराबाद से, 3 मरतबा एमपी बन चुके हैं। तो लोगों की मोहब्बत, लोगों का विश्वास उनको लेके गया है वहां, क्योंकि वो लोगों की आवाज, लोगों की हक की लड़ाई करते हैं। और जावेद अख्तर साहब ने और एक चीज कही, उन्होंने पूरे देश के नहीं पूरे विश्व के मुसलमानों की सेंटिमेंट्स को, अरे आप कहां विश्व पे जा रहे हैं? बिहार में तो आपकी जमानत जब्त हो गई। अरे टोपी आप कहां विश्व पे जा रहे हैं? बिहार में तो आपकी पार्टी की जमानत जब्त हो गई। ये नफरत की राजनीति कर करके माफी मांगनी चाहिए। क्या मुसलमान उनको रोकते हैं भारत माता की जय कहने के लिए? क्या मुसलमान रोकते हैं उनको भारत माता की जय कहने के लिए? कांग्रेस वालों पे सुनिए, अब सुनिए आप साहब, कांग्रेस की बात सुनिए। जब तक हम कांग्रेस के समर्थन में थे, सेक्युलर थे, आज बीजेपी के अगेंस्ट बोलो तो एंटी नेशनल है। अब हमको क्या सर्टिफिकेट बीजेपी और कांग्रेस से लेना पड़ेगा? 2 दिन पहले श्री रविशंकर के प्रोग्राम में मैं शाजिया इल्मी जी से सवाल करता हूं, एक सिंपल छोटा सा। श्री रविशंकर जी के फंक्शन में जहां पर मिनिस्टर बैठे हुए थे, पाकिस्तान जिंदाबाद के राजनाथ सिंह की मौजूदगी में पाकिस्तान जिंदाबाद के स्लोगन लगे, तब आपकी सरकार ने क्यों कोई स्टेप नहीं लिया? अगर ये वारिस पठान लगा था तो अब तक सेडिशन का चार्ज लगा के, एंटी नेशनल बोल के, देशद्रोही बोल के मुझे सलाखों के पीछे डाल देते। तो आपकी सरकार क्यों चुप है? और यहां अगर हम संविधान कानून की बात करते हैं तो हम पर एंटी नेशनल, देशद्रोही ये सब आरोप लगाते हैं। नहीं, अच्छी बात है कि पाकिस्तान के जिंदाबाद की नारों से आपको तकलीफ है, हमने क्या नुकसान हो जाएगा? लेकिन भारत की जय से भी आपको तकलीफ है। ओके, लेकिन शाजिया में जवाब दे इस बात का, क्या होम मिनिस्टर की पैदल से नारे लगे थे साहब? लेकिन आप मेरे मुंह में वोट डाल के बोलोगे, शाजिया में जवाब मुंह में वोट डाल के बोलोगे, बोलना ही पड़ेगा। आइडिया नहीं कि नारे लगे थे, इनको ज्यादा पता होगा, शायद इन्होंने नहीं लगवाए होंगे वो नारे, शायद उन्होंने नहीं लगवाए होंगे वो नारे। लेकिन किसी भी तरह से बर्दाश्त नहीं की जाएगी देश के खिलाफ, देश वारिस पठान, वारिस पठान, शाजिया को जवाब देने दो। वारिस पठान, यू मेड योर पॉइंट। वारिस पठान देश बोलते रहिए, वारिस भाई बोलते रहिए, आप उठाएगा ऐसे नहीं बोलते रहिए। टीवी का टाइम जो है लिमिटेड होता है, और मौका दीजिए। 30 सेकंड रिप्लाई शाजिया, नॉट मोर देन दैट, क्योंकि आप लगातार बोल रहे हैं। 30 सेकंड में जवाब शाजिया इल्मी।
जी बिल्कुल, मैं बहुत क्लियरली कहना चाहती हूँ, बिल्कुल मैं बहुत क्लियरली कहना चाहती हूँ कि जहां तक देश की बात है और देश की तारीफ या जिंदाबाद कहने की बात है, हमारे पास कोई चॉइस नहीं, हम देश में रहते हैं, देश की इज्जत करते हैं। भारत माँ की जय कहने में हम किसी को क्या नहीं, जो वारिस पठान ने सवाल पूछा, जो वारिस पठान ने बात रखी, उसका जवाब और एक खतरनाक चाल है जी। मुझे कोई आइडिया नहीं है कि वहां पे नारे लगाए गए, जैसे मुझे कोई आइडिया नहीं है इसका कि नारे लगाए गए। तो अगर मुझे पता चलेगा मैं जवाब दूंगी इसका, लेकिन मैं वारिस पठान जी से कहना चाहूंगी, अगर भारत माता की जय कहने में कोई आपको एतराज नहीं होना चाहिए। भारत माँ की जय, माँ तस्लीमात कितना अच्छा, वंदे मातरम आप सुनिए, माँ तस्लीमात कितना अच्छा तर्जुमा आरिफ मोहम्मद खान ने लिखा है इसके बारे में। हमको किसी को बोल के खुश करने की जरूरत नहीं है साहब, हम किसी को जनरल जीडी बख्शी, क्वेश्चन फॉर यू टुनाइट। जनरल जीडी बख्शी, ज्यादा मोहब्बत हमको है। जनरल जीडी बख्शी, ये बात क्वेश्चन ओके दी जाए तो मैं जनरल जीडी बख्शी आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, रिटायर्ड फौजी के तौर पे। नहीं, जनरल बख्शी करता हूं अपने सारे पैनलिस्ट से कि प्लीज सुने। जनरल बख्शी, आपका आरएसएस से कोई भी झगड़ा हो, जनरल बख्शी हियर मी आउट, जनरल बख्शी मैं क्वेश्चन, लेट माय क्वेश्चन कम इन। इस देश को तोड़ने जनरल बख्शी, लेट माय क्वेश्चन कम इन। ये यहां पे तो साहब निरंतर पॉलिटिकल फैशन बना जा रहा है कि देश तो लास्ट चीज है, इसको तोड़ो, कश्मीर को तोड़ो, मणिपुर को तोड़ो, जो देश को तोड़ने की बात करे उसे हीरो बना दो, वाहवाही करो। मैं सीधा पूछ रहा हूं साहब कि अगर कोई कहता है कि मादरे वतन जिंदाबाद, तो क्या प्रॉब्लम है? इसका आपके साथ आरएसएस का झगड़ा है तो मतलब आप देश को तोड़ देंगे? विल यू ब्रेक दिस कंट्री? कहां किस हद तक जाने के लिए तैयार है आप अपने झगड़े के लिए? यह बेवकूफी की बात नहीं तो और क्या है? अरे साहब, यह मुल्क आपका, मेरा, हम सब का है, किसी एक पार्टी विशेष का नहीं है। और दो पार्टियों का झगड़ा इस दर्जे तक नहीं ले जाया जा सकता कि आज आप देश को तोड़ना शुरू करें। आप जिस मुल्क के लिए अब्दुल हमीद जैसे शहीदों ने खून बहाया है, इस सरजमी पे सींचा है, इस सरजमी को अपने खून से, लहूलुहान खून से, शरीर से इस सरजमी को उन्होंने सींचा है। आप उनकी शहादत की तौहीन कैसे कर सकते हैं? जिस सरजमी के लिए वो शहीद हुआ, आप प्लीज उसकी तौहीन कैसे करते हैं? कोई भी झगड़ा आपका आरएसएस के साथ हो, अरे साहब वो अलग चीज है, आप उसके लिए देश को तोड़ देंगे क्या? कल आप देश में ऐसे नारे लगाएंगे कि देश के टुकड़े टुकड़े हो जाए। ओके ओके, जनरल बख्शी, ये कैसा पॉइंट, जनरल बख्शी यू मेड योर पॉइंट नाउ। बख्शी साहब अभी सुन लीजिए, जो भी देश के अगेंस्ट लगाता है उसको कंडेम करते हैं। देश के अगेंस्ट वारिस पठान अब कन्हैया कुमार के बारे में क्या कहते हैं? वारिस पठान अब कन्हैया कुमार के बारे में क्या कहते हैं, जिसको रेस्ट्रिक्ट करने की सिफारिश करी है जेएनयू के पैनल ने? कन्हैया कुमार के बारे में आप क्या कहते हैं? वारिस पठान जी, क्या सवाल है आपका? कन्हैया कुमार के बारे में आप क्या कहते हैं, जिसको जेएनयू के पैनल ने रेस्ट्रिकेट करने की बात करी है? उस विषय पर आप क्या कहते हैं? जवाब देखिए, कन्हैया कुमार जी तो बेल पे आए हुए हैं, हाईकोर्ट ने उनको बेल दी है, कुछ कंडीशंस इंपोज की है, उनका मैटर सब जुड़ा सब मैं क्या बोलूंगा, उनका कोर्ट के अंदर मैटर चल रहा है, मैं उनके बारे में क्या बोलूंगा? अच्छे व्यक्ति है और क्या बोल सकता हूं। आपके लिए कन्हैया कुमार जी हैं, वेरी गुड। मैं रुक करता हूं अब अखिलेश प्रताप सिंह का, मैं अखिलेश प्रताप सिंह का रुक करता हूं। अखिलेश प्रताप सिंह, इस देश में फैशन बना है पिछले कुछ समय में, कहना चाहता हूं कि ऐसी घटिया पॉलिटिक्स के लिए आप इस प्रकार के लोगों को ऊपर उछाल रहे हैं, दो देशद्रोही नारे लगाते हैं, जो इस देश की तौहीन करते हैं, जो इस देश को तोड़ने की बात करते हैं। अपने छोटे सियासती झगड़े के लिए आप देश को डिस्ट्रॉय करेंगे, आप देश को बर्बाद करेंगे? अरे लानत है साहब ऐसी सोच पे। ये आपका वतन, मेरा वतन, हम सबका वतन, ये सरजमी आपकी और हमारी है। आप कैसे इसको मां कहने से इनकार करेंगे? जवाब वारिस पठान, जवाब जनरल बख्शी को जवाब आपका। उसको मां कहा जाता है, उस सरजमी को मादरे वतन कहा जाता है। हमको प्रूव करने की जरूरत, मैं फिर से बोल रहा हूँ बख्शी साहब, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट टू यू एंड योर सीनियोरिटी, मैं आपको बोल रहा हूँ, लेकिन हमको देश से बहुत मोहब्बत है, मगर ये आरएसएस की आइडियोलॉजी हम पे थोपने चाहिए। अरे आरएसएस को छोड़िए आप, हम भारत माता के आरएसएस की है, और मैं नहीं बोलता भारत माता के आरएसएस की है, लगा सकते हैं। क्यों
मैं क्यों कहूं, एक जबरन मैं क्यों बोलूं? आप मुझे बोलोगे बोलो, मैं बोलूंगा। आप एंकर हो, आप जो बोलोगे मैं बोलूंगा। आप मेरी बात से सहमत नहीं हो, मैं आपकी बात से सहमत नहीं हूं। आप जय हिंद बोलेंगे, हिंदुस्तान जिंदाबाद। मगर जो बहुत भागवत ने कहा है हम वो बात नहीं करेंगे। कौन से आरएसएस ने देश के लिए क्या किया है? मुझे एक लीडर बताइए आरएसएस का जिसने देश की आजादी। राकेश सिन्हा बताइए मुझे बख्शी साहब। और राकेश सिन्हा, ये ऐसा इंटरेस्टिंग पड़ाव है, कारगिल में शहीद हुए हैं। अगर आरएसएस कहेगा कि अपने बड़ों का सम्मान करिए तो वारिस पठान साहब और उनकी पार्टी बड़ों का सम्मान करना छोड़ देगी, बोलेगी आरएसएस बोल रही है हम बड़ों का सम्मान नहीं करेंगे। देखिए, मैं संविधान को मानते हैं, संविधान को मानते हो नहीं मानते हो? बड़ों का सम्मान करना क्या संविधान में लिखा है? बड़ों का सम्मान करना क्या संविधान में लिखा है? अपने माँ बाप के पैर छूना क्या संविधान में लिखा है? वारिस पठान साहब चुप हो जाइए। अब लेट राकेश सिन्हा कम इन। देखिए, मैं कह रहा हूं नहीं इस डिबेट में आए नहीं है राकेश सिन्हा, लेट हिम कम इन नाउ, लेट हिम आंसर। आपको जाके बोलते हो माता जिंदाबाद। पहले शांत हो जाइए, उनको शांत कराइए पहले। आप बोलते हो रोज, नफरत में अंधे हो गए। देखिए ओवैसी हर रोज बोलने की जरूरत नहीं है किसी को, बार बात की जाए। कोई रोज बोलना भी चाहता है तो बोले। दो तस्वीर हमारे सामने टाइम फॉर वेक अप इंडिया। ओके राकेश सिन्हा, क्विक रिप्लाई देना। अमीर देवगुन जी, देखिए, मैं ये कह रहा हूं राष्ट्रभक्ति की बात क्यों करते हैं? अमीर देवगुन जी, आरएसएस से राष्ट्रभक्ति से क्या मतलब? में मौलाना आजाद और जिन्ना की दो तस्वीर सामने थी। आज ओवैसी ने अपने बयान से हिंदुस्तान के मुसलमानों का अपमान किया है। हिंदुस्तान के मुसलमान भारत माता की जय कहते हैं, ओवैसी उनका प्रतिनिधित्व करना चाहते हैं, और लेकिन जिन्ना के रास्ते से करना चाहते हैं। आज जावेद अख्तर ने इनको दिखा दिया है, इनको आईना दिखा दिया है कि इनकी तस्वीर कैसी है। दो बातें जो मैंने पूछी, इनका जवाब इनके पास नहीं है। ये राजकारों की पार्टी है, ये राजकार वही थे जो भारतीय सेना से लड़ रहे थे। एक शब्द इनके बारे में नहीं बोलेंगे। आज पूछिए इनकी पार्टी से, राजकारों की निंदा नहीं कर सकते हैं। जिस पार्टी का संस्थापक पाकिस्तान चला गया, सोच को बदलिए, जिस पार्टी का संस्थापक पाकिस्तान चला गया, और आपको विचारों को बदलिए। आपने देश की आजादी के लिए क्या किया? अरे आपके मुख्यालय नागपुर में तो कभी आरएसएस, भारत है इसलिए ऐसा हो रहा है, तिरंगा नहीं लहराया। भारत है इसलिए ऐसा हो रहा है। दूसरी जगह होते तो आपके साथ क्या होता मैं नहीं जानता हूं। आप देशभक्ति और अखिलेश जी को बता दूं कि हम भारत का झंडा नहीं फहराते हैं। अखिलेश जी के लिए देश इटली है, वो इटली का इतिहास पढ़ के आते, उनको मालूम ही नहीं देश का इतिहास। जब आते हैं आरएसएस के बारे में अनर्गल बातें करते हैं अखिलेश जी। खामोश रहिए, अंग्रेजों के हुकूमत में अंग्रेजों के साथ आरएसएस की आलोचना कीजिए, लेकिन आलोचना का स्तर होना चाहिए। आपने आलोचना के स्तर को इतना गिरा दिया है कि वो गाली गलौज के स्तर पर आ गया। क्या हमारी स्थिति ये बनती जा रही है? मैं आपसे अनुरोध करता हूं कि आरएसएस को पढ़िए। आरएसएस की आलोचना बहुत से कांग्रेस के लोगों ने किया है, उनकी तरह कीजिए। आप सीधे आते हैं और आरएसएस के बारे में अनर्गल बातें करना शुरू करते हैं, पूरा डिबेट खराब हो जाता है आपके कारण। रिप्लाई टू राकेश सिन्हा, अखिलेश प्रताप सिंह। अमीर देवगुन जी, मेरी बात होने दीजिएगा, और आपके स्टूडियो में जो लोग पीछे बैठे हैं उनसे बोलिएगा कि मुझे म्यूट नहीं करेंगे। जो अभी दूसरा, मेरी आवाज आ रही है? प्लीज गो अहेड सर। मेरी आवाज आ रही है आपको अमीर देवगुन जी? बिल्कुल आ रही है सर, गो अहेड। मैं जरा आरएसएस का एक लाइन पढ़ के बता रहा हूं, सुन लीजिएगा। अंग्रेज हमारे भागने से नहीं भागा, दूसरे महायुद्ध के पश्चात उसकी जो हानि हुई थी, जिस प्रकार की जागतिक परिस्थिति निर्माण हुई और स्वयं का घर संभालने की आवश्यकता से उसने अपना नियंत्रण छोड़ा था, उस समय अन्य किसी ने प्रवेश करने का साहस नहीं किया, इसलिए अपने को स्वतंत्रता प्राप्त हुई। यह किसने कहा पता? इनके सरसंघ चालक ने कहा है। यह है आरएसएस की विचारधारा। ये राष्ट्रभक्त हैं सुविधा के। ये बताते हैं कि आरएसएस को पढ़ो। मैं राकेश सिन्हा जी को चैलेंज करता हूं, आरएसएस पे ही बहस कर लें किसी दिन। अगर मैं गलत बोल रहा हूं तो राकेश सिन्हा जी बताओ।